दोस्तों ये है पोको M2 Pro। इस फोन पर हाल ही में एंड्रॉयड 11 का अपडेट आया है। आज हम देखेंगे एंड्रॉयड 11 का अपडेट के बाद इस फोन का साउंड का परफॉर्मेंस कैसा है, साउंड इंक्रीज हुआ है कि नहीं हुआ और साउंड लो हुआ कि नहीं हुआ, सब कुछ इस वीडियो के अंदर मैं टेस्ट करूंगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखना और इस तरह का वीडियो पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों देखिए, इधर जो अपडेट का वर्जन MIUI का चल रहा है वो है 12.0.1.0 जो कि ये स्टेबल वाला वर्जन है और ये वाला वर्जन आया है एंड्रॉयड 11 का साथ। दिखाई पड़ रहा है आपको, एंड्रॉयड 11 का अपडेट इधर आ गया है। तो चलिए दोस्तों, मैं एक ऑडियो प्ले करता हूँ। तो दोस्तों आप बोलिए, आपको साउंड का परफॉर्मेंस कैसा लग रहा है? हमको थोड़ा डल लग रहा है, थोड़ा लो हो गया है इधर अपडेट के बाद, और साउंड का क्वालिटी सेम टू सेम है बट थोड़ा लो हो गया है। तो इस अपडेट के पहले जो अपडेट था उसका भी वीडियो हमारा चैनल पर है। वो पहला वीडियो आपको आई बटन पर देखने के लिए मिल जाएगा। वो वीडियो के साथ ये वाला वीडियो एक बार कंपेयर करके आप देखिए। सेम म्यूजिक मैंने प्ले किया, उसका बाद इसका कंपेयर आपका नजर आ जाएगा और आप देखिए साउंड इंप्रूव हुआ कि नहीं हुआ। दोस्तों हमको साउंड थोड़ा लो लग रहा है, आप कमेंट करके बोलिए आपको कैसा लग रहा है। और दोस्तों आपका इस अपडेट के बाद कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके हमको बोलिए, मैं आंसर दे दूंगा। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इस तरह का वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।